اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، پروگرام کرائم واش میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور ہمیشہ کی طرح اسی دعا کے ساتھ پروگرام کا آغاز کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں سچ کہنے اور سچ سننے کی توفیق عطا فرما. آج کا پروگرام ایک اسپیشل ایپیسوڈ ہے. اس پروگرام کے اندر ہم ڈسکس کریں گے کہ معاشرے کے اندر منشیات کس حد تک پینیٹریٹ کر چکی ہے، کس طرح اس کا تدارک ممکن ہے، والدین کی کیا ذمہ داریاں ہیں، معاشرہ اور ریاست اس حوالے سے کیا اقدامات کر رہا ہے. لیکن اس سے پہلے کہ ہم پروگرام جو ہے اس کا باقاعدہ آغاز کریں، میرا خیال ہے کہ ہمیں کچھ فیکٹس اینڈ فگر کی ضرورت ہوگی کہ منشیات کس طریقے کے ساتھ اور کس اسپیڈ کے ساتھ اس سوسائٹی کے اندر پینیٹریٹ کر رہی ہے. ہمارے ساتھ اس وقت ذوالفقار شاہ موجود ہیں، کنسلٹنٹ ہیں انسداد منشیات مہم کے. ان سے کچھ فیکٹس اینڈ فگر جاننے کی کوشش کرتے ہیں. ذوالفقار شاہ صاحب، ویلکم ٹو دا شو. جی سر، بہت مہربانی، شکریہ جناب. شاہ صاحب، کچھ فیکٹس اینڈ فگر ہمارے ساتھ آپ شیئر کر پائیں گے کہ اس وقت پاکستان کے اندر منشیات استعمال کرنے والوں کی تعداد کیا ہے اور کس ریشو کے ساتھ اس میں اضافہ ہو رہا ہے؟ سر، جو ہم ایویڈنس بیس بات کرتے ہیں نا، وہ تو نیشنل سروے آن ڈرگ ابیوز 2013 اس کو کہا جاتا ہے، اور یہ یونائٹڈ نیشن جو قوام متحدہ کا ادارہ یو این او ڈی سی اور ہماری منسٹری ناکوٹس کنٹرول ڈویژن نے مل کے اس کو سروے کیا تھا پاکستان میں، اور پبلش 2013 میں ہوا تھا، جس کے مطابق پاکستان میں 6.7 million پیپل آر یوزنگ ہارڈ اینڈ سافٹ ڈرگ ایکسیپٹ الکوہل، یعنی 67 لاکھ لوگ نشہ کر رہے ہیں 2013 کے سروے کے مطابق، جس میں شراب شامل نہیں ہے. یہ اور اس وقت صوبہ پنجاب اس میں تقریباً 13% ہے، اس کے بعد صوبہ بلوچستان ہے، بلوچستان کے بعد صوبہ سندھ ہے، اور اس کے بعد جو پنجاب کی ریشو ہے وہ لاسٹ یعنی تقریباً کوئی نیئر اباؤٹ 4% کے قریب ہے. تو شاہ صاحب، یہ جو آپ فگر ہمارے ساتھ شیئر کر رہے ہیں، یہ تو 5 سے 6 سال پرانے ہیں. کچھ آپ کو اندازہ ہے کہ ہر سال کس ریشو کے ساتھ اضافہ ہو رہا ہے؟ میں بینگ ایز اے ایکسپرٹ جو فیلڈ میں کام کر رہا ہوں، میں کہہ سکتا ہوں کہ جو 5 سال 6 سال پہلے جو سروے تھا اس کی روشنی میں اب ہماری پاپولیشن بہت زیادہ بڑی ہے، اور اس پاپولیشن کے اضافے کے ساتھ پاکستان میں 2013 کا سروے سے اس سے زیادہ تقریباً 30% جو اڈکشن بڑھ گئی ہے، یعنی تقریباً پاکستان میں 10 million یعنی 1 کروڑ افراد جو ہارڈ اور سافٹ ڈرگ استعمال کر رہے ہیں. اور سب سے بڑی بات جو یہ انکلوڈنگ الکوہل ہے یا ایکسکلوڈنگ ہے، اور شراب شامل نہیں تھی. اور شراب جو ہے، اب کوشش ہماری یہ ہے کہ اگلے سال ایک نیا سروے جب گورنمنٹ کرے تو شراب کو بھی ایز اے ڈرگ ڈکلیئر کیا جائے. تو شاہ صاحب، یہ حکومت کا یہ کام نہیں ہے کہ ہر سال یہ فیکٹس اینڈ فگر اکٹھے کرے؟ 5-6 سال پہلے آپ نے سروے کیا اور اس کے بعد آپ نے ضرورت ہی محسوس نہیں کی. کیا آپ حکومت یہ سمجھ رہی ہے کہ منشیات کے استعمال میں کمی آ گئی ہے؟ نہیں، منشیات کے استعمال میں کمی تو نہیں آئی، لیکن سروے کرانے کے لیے بھی آپ کے پاس فنڈ ہونا ضروری ہے. اب اگر میں فنڈ ڈونر دیتا ہے یا کسی اور پہ نظر رکھتے ہیں، ہم نے تو اپنے کوئی ایسا بجٹ ایلوکیٹ نہیں کیا. اگر آپ نے ہر سال سروے کروانا ہے، اس کے لیے آپ کو ایک اچھی خاصی اماؤنٹ ایلوکیٹ کرنی پڑے گی. اور بدقسمتی سے یہ کہ سروے کے لیے کیا آپ کے پاس اویئرنیس پروینشن کے لیے کوئی پیسہ نہیں ہے، اس کے بعد ٹریٹمنٹ ریہیب کے لیے جو گورنمنٹ کے ہاسپٹل ہیں اس کے لیے کوئی پیسہ نہیں ہے. صرف آپ لا انفورسمنٹ پہ آپ نے تھوڑا جو سرف کر رہے ہیں، وہ تو اداروں کی جو کیپیسٹی بلڈنگ ہے یا ان کا جو انٹرنل ایکسپینڈیچر ہے ان کو آپ بیئر کر رہے ہیں. حقیقت میں ان چیزوں کے لیے آپ کے پاس پیسہ ہی نہیں ہے. جب آپ پیسہ رکھیں گے، بجٹ ایلوکیٹ کریں گے، چیزوں کو سامنے لے کے آئیں گے، تو پھر میں سمجھتا ہوں، کہہ سکتا ہوں کہ ہر سال بھی آپ سروے کر لیں گے تو اس سے جو لیٹسٹ انفارمیشن آپ کو ضرور مل جائے گی. بہت بہت شکریہ ذوالفقار شاہ صاحب آپ کا، آپ نے ہمیں اپ ڈیٹ کیا. آج پروگرام کے اندر ہم نے دعوت دی ہے اطرت زہرا صاحبہ کو، یہ ایڈکشن اسپیشلسٹ ہیں، اور ان سے ہم جانتے ہیں کہ منشیات ہے کیا، کتنی اقسامات ہیں، اور جیسے کہ حکومت اس کو اس کے اندر الکوہل کو شامل نہیں کرتی، کیا الکوہل نشے کے اندر کنسیڈر نہیں کی جاتی، اور اب تو جدید ترین جو ہے وہ منشیات منظر عام پر آ چکی ہے، آئس بھی جس کے اندر شامل ہے، اور وہ انتہائی نقصان. میرا خیال ہے کہ اس سے پہلے کہ میں اپنی کوئی ایکسپرٹ ہی دوں، ہمیں اطرت زہرا سے جو ہے وہ کنسلٹ کر لینا چاہیے. اطرت زہرا صاحب، ویلکم ٹو دی شو. جی جی، تھینک یو ویری مچ. منشیات ہے کیا اور اس کی کتنی اقسام ہیں، کچھ ہمیں گائیڈ کیجئے، کیونکہ حکومت پاکستان نے 2013 کے اندر جو سروے کیا ہے، ذوالفقار شاہ نے بتایا کہ اس کے اندر تو الکوہل کو بھی شامل نہیں کیا گیا. دیکھیے، میں سب سے پہلے آپ کو یہ بتانا چاہوں گی کہ منشیات
ऐसे सब्सटेंसेस हैं जो कि ह्यूमन बीइंग यूज़ करते चले आए हैं, और अगर आप हिस्ट्री पे नज़र दौड़ाएं तो ये बहुत सदियों पुरानी रिवायत है कि इंसान अपने मूड मिजाज को बेहतर बनाने के लिए ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल करता आया है। और इसमें जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा है और आप ये देख रहे हैं कि दूसरी तमाम चीज़ों में इंसान तरक्की कर रहा है, तो मंशियात के हवाले से भी देखा जाए तो इसकी इकसाम में बहुत ज़्यादा तेज़ी से तरक्की होती जा रही है या बहुत सारी चीज़ें इंट्रोड्यूस कराई जा रही हैं। अगर मैं आपको बताना चाहूँ कि मंशियात हैं क्या, तो ये वो चीज़ें हैं जो इंसान की बॉडी हज़म कर लेती है, मेटाबोलाइज कर लेती है, और इंसान सदियों से आज तक इन चीज़ों से फ़ायदा उठाता आया है। क्या ये जैसे फायदेमंद चीजें आप कह रही हैं, फायदा उठाता आ रहा है? बिल्कुल, मैं अगर आपको बताऊं तो इंसान ने मंशियात से बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाया है। ये बड़ी कॉन्ट्रडिक्टरी स्टेटमेंट है जो मैं यहाँ आज आपके शो में दे रही हूँ कि मंशियात से लोग फ़ायदा उठाते हैं, लेकिन ये वो कुछ ऐसा हाउ? फ़ायदा है जो फ़ायदा बड़ा शॉर्ट टर्म है, ऐसा फ़ायदा है जिस फ़ायदे को बार बार इस्तेमाल करने की लालच इंसान में बढ़ती चली जाती है। लेकिन अगर मैं आपको फैक्ट बताऊं, साइंसी नज़रिया आपके सामने यहाँ रखूं, तो जैसे शराब के बारे में बात हो रही है कि शराब मंशियात नहीं है या इसे कंसिडर नहीं किया जाता, तो इसकी वजह भी ये है कि शराब पीने वालों को बहुत फ़ायदा देती आई है। और शराब का अगर मैं आपको रेशो बताऊं, तो अगर 100 अफराद शराब इस्तेमाल करेंगे तो 90 अफराद इसका कोई फ़ायदा उठाएंगे, लेकिन 10 अफराद इस फायदे का तावान देंगे, यानी 10 अफराद इसकी बीमारी अटेन करेंगे। लेकिन डॉक्टर साहब, मैं यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया हूँ कि फायदा उठाया गया 90% अफराद ने शराब का, वो फायदा क्या है? क्या उनकी एबिलिटीज एनहांस हो जाती हैं, सोचने समझने की सलाहियतें डबल ट्रिपल हो जाती हैं, तो फायदा क्या है? अच्छा, मैं आपको यहाँ पर राय साहब बताना चाहूँगी कि ये वो फायदा साइंसी तौर पर फायदा प्रूव नहीं है। ये फायदा वो है जो इस्तेमाल करने वाला इंसान खुद इस्तेमाल करके जब फ़ायदा उठाता है तो वो कोई अपना कॉन्सेप्शन बना लेता है कि ये चीज़ मुझे इस्तेमाल करके फ़ायदा दे रही है, लेकिन ऐसा हकीकत में नहीं है। जो जदीद तहकीक है वो ये बताती है कि हर वो एक सिप जो कोई इंसान शराब का लेता है वो उसके तमाम बॉडी के ऊपर, उसके वाइटल ऑर्गन्स के ऊपर बुरा इफ़ेक्ट ज़रूर डालती है। लेकिन जहाँ मैं फ़ायदे की बात बार बार कर रही हूँ, तो ये फ़ायदा है कि फॉर द टाइम बीइंग आपका मूड आप बेहतर फरार होता इख्तियार है, कर लेते हैं अपने मसाइल से। बिल्कुल। और जो रेशो है हमारे पास फील्ड में पेशेंट्स की, अगर मैं उस रेशो को देखकर शराब के बारे में बात करूँ, तो ये वो लोग हैं जो सारा दिन फंक्शनल होते हैं, सारा दिन काम करते हैं और शाम को वो महसूस करते हैं ज़रूरत कि वो कोई रिलैक्सेशन की तरफ जाएं या अपने आप को थोड़ा बेहतर महसूस कराने के लिए, तो वो आप इस किस्म जस्टिफाई के कर रही हैं। हैं शराब को? नहीं, मैं जस्टिफाई नहीं कर रही, मैं आपको वो माइंडसेट बता रही हूँ जो शराब को पीने और पीते रहने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यानी मैं इस वक्त जो बात कर रही हूँ वो पेशेंट के माइंडसेट से कर रही हूँ जिसमें वो ड्रग्स से फ़ायदा ले रहा है और वो उस फ़ायदे को महसूस कर रहा है। देखिए, ये मैं और आप हम सब समझते हैं कि मंशियात या जितनी सब्सटेंसेस इस वक्त मौजूद हैं ये नुकसान देती हैं। मैं आगे चल के इसके नुकसान पे ज़्यादा बात करना चाहूँगी, लेकिन अभी मैं इब्तदा में आपको ये बताना चाह रही हूँ कि लोग इसे इस्तेमाल करते हैं, एक दफ़ा करते हैं और फिर कैसे वो इसके ट्रैप में आ जाते हैं और वो इसे बार बार इस्तेमाल क्यों करना चाहते हैं। हालांकि ये जायके में देखा जाए तो ये खुश जायका नहीं होती, ये कोई अच्छी स्मेल नहीं रखती, बदबूदार चीज है। बिल्कुल ये अच्छी ऑडोर नहीं रखती, और माशरे में इसका इस्तेमाल कोई अच्छा नहीं समझा जाता। मगर उसके बावजूद अगर कोई इंसान इसे इस्तेमाल करता है और करता ही चला जाता है, तो इसके पीछे वो कौन से फ़ायदे हैं जो जो उसका माइंडसेट है जो वो इस्तेमाल करके इससे फ़ायदा उठा रहा है। मैं शुरू में थोड़ी सी बात उसके ऊपर करना चाहूँगी जिसमें कि इंसान मुख्तलिफ किस्म के सब्सटेंसेस के साथ मुख्तलिफ किस्म के सिम्टम्स जुड़े हैं। जैसे मैं अगर इसको मंशियात को इकसाम में आपको बताना चाहूँ तो 4 किस्म की मंशियात इस वक्त इस्तेमाल की जा रही हैं, जिसमें कुछ अपर्स हैं, कुछ डाउनर्स हैं, कुछ पेन किलर्स हैं और कुछ माइंड बेंडर्स हैं। और ये चारों चीज़ें क्या हैं? अपर्स से मुराद मेरी ऐसी तमाम स्टिमुलेंट ड्रग्स हैं जो कि आपको फॉर द टाइम बीइंग एनर्जेटिक करती है, आपको बहुत ज़्यादा हाइप देती है,
आपके मूड को और आपकी जिस्मानी कैपेसिटीज को बढ़ा देती है। इसके अंदर जैसे वो मशरूब भी शामिल हैं जो आजकल मार्केट के अंदर अवेलेबल हैं, क्या आप उनको इस कैटेगरी के अंदर शामिल करेंगी? वो दे आर बूस्टर्स। देखिए, मैं अगर आपको उन मशरूबात की बात करूं तो यहाँ पर मैं कुछ ऐसे मशरूबात की भी बात करना चाहूँगी जो कि सोसाइटी में बहुत आम है। जैसे चाय और कॉफ़ी का इस्तेमाल हम बहुत ज़्यादा करते हैं, अच्छा, और चाय और कॉफ़ी भी अगर मैं आपको बताऊं तो ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम को एक्टिवेट करती है, और जब आप इसका ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो ये भी आपको वही हाइप देती है जिसमें आप अपने आप को ज़्यादा काम करने के लिए माइल करते हैं। तो या जैसे आजकल एनर्जी ड्रिंक्स के नाम पर मार्केट में कुछ चीज़ें ऐसी अवेलेबल हैं जो आपको एकदम से एनर्जेटिक कर देती हैं, ये आपकी थकावट वो उतर जाती है। बिल्कुल थकावट उतर जाती है। तो ये आपके अंदर जाके ऐसा क्या कर रही हैं, ये आपके ब्रेन पे वो इफ़ेक्ट डाल रही हैं, आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम को वो एक्टिवेट कर रही हैं जिसकी वजह से आप एनर्जी फील करते हैं। डॉक्टर हालांकि साहब, अब मैं कतअ कलामी की माफी चाहता हूँ, लेकिन यहाँ पर आपने एनर्जी ड्रिंक्स की बात की है, तो मैंने ये देखा है कि वो स्टूडेंट्स जो दिन रात पढ़ाई करते हैं, मेडिकल के स्टूडेंट्स हैं और इस किस्म के जो, जहाँ पर ज्यादा आपको कॉन्सेंट्रेशन और तवज्जो की जरूरत है, वो लोग इस किस्म के एनर्जी ड्रिंक्स इस्तेमाल करते हैं कि जी हम इससे जाग सकते हैं, हमें सोने का टाइम जो है वो कम होता है ताकि हम अपने एग्जाम की तैयारी कर सके। क्या उसके भी नुकसान हैं, और क्या ये एनर्जी ड्रिंक्स अगर आप शॉर्ट टर्म्स के लिए इस्तेमाल करते हैं तो उसका भी नुकसान होगा? देखिए, मैं राय साहब आगे चल के जब आपको इन सिम्टम्स के बारे में बताऊंगी कि कौन से ऐसे लोग हैं जो एडिक्शन में जाने की टेंडेंसी रखते हैं, तो उसमें एक बहुत बड़ा सिम्टम ये है कि हम कोई क्विक फिक्सेस अपनी ज़िंदगी में हासिल करना चाह रहे होते हैं। और ये जितने लोग स्टिमुलेंट ड्रग्स यूज़ कर रहे हैं ये वो सारे लोग हैं जो क्विक फिक्सर हैं। जैसे अगर आप स्टूडेंट्स की बात करते हैं तो उनके पास सफिशेंट टाइम होता है, उनके पास पूरा एकेडमिक ईयर होता है कि वो अपनी कोर्स को कंप्लीट कर सकें, अपनी पढ़ाई को मैनेज कर सकें। लेकिन अगर वो ओवर द नाइट जागकर सुबह एग्जाम देना चाहते हैं और कोई स्टिमुलेंट ड्रग लेने की तरफ जाते हैं तो इसका मतलब ये है कि वो अपने तौर पे अप्रोप्रिएट मैनर्स में ज़िंदगी को डील नहीं कर रहे, और ये कोई मुनासिब अंदाज नहीं है, ये कोई बैलेंस लिविंग नहीं है, वो ये कोई अच्छी बात नहीं है कि वो सारा साल अपने आप को वेस्ट करें, अपनी सलाहियतों को इस्तेमाल नहीं करें। और जैसे ही एग्ज़ाम नज़दीक आया और उन्होंने ऐसी कोई अपर या ऐसा कोई स्टिमुलेंट लेना शुरू किया जो कि उनको, ये वही बात है कि जस्टिफिकेशन है लेकिन ये कोई मुनासिब बात नहीं है। और और पेरेंट्स भी इस चीज़ को बॉदर नहीं करते, वो कहते हैं कि एनर्जी ड्रिंक है, मार्केट के अंदर अवेलेबल है, बच्चे पी रहे हैं, इसके साथ अगर वो दिन रात पढ़ाई कर रहे हैं तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। पेरेंट्स को कोई एडवाइस करना चाहेंगे आप? देखिए, मैं यहाँ पर पेरेंट्स को भी एडवाइस करना चाहूँगी, और यहाँ पर बड़ी ज़रूरत है कि माशरे में बातचीत की जाए। मैं ऐसी कुछ न्यूट्रल एडिक्शंस की भी बात करना चाहूँगी जिनके बारे में माशरे में बात नहीं होती, जैसे कि कुछ पॉजिटिव एडिक्शंस हैं जैसे वर्कोलिज्म है, या ऐसी एडिक्शंस जो कि मजहबी इंतहा पसंदी है जिसमें पर्सन डिसफंक्शनल तो उसी तरह है जिस तरह वो मंशियात के साथ है कि वो अपनी नॉर्मल लाइफ लीड नहीं कर रहा, मगर वो कोई ऐसा काम कर रहा है जिसमें वो अपनी सेहत को, अपने ताल्लुकात को, अपनी नॉर्मल ज़िंदगी को अगर वो इग्नोर करता हुआ नज़र आ रहा है तो ये चीज़ उसके लिए आगे चल के बेहतर साबित नहीं होगी। इसी तरह अगर हम अपने घर में किसी को देखते हैं कि वो बहुत ज़्यादा पढ़ने की तरफ जा रहा है, या वो किसी ऐसी हैबिट का, किसी ऐसे ऑब्सेशन का शिकार है जो फॉर द टाइम बीइंग उसकी किसी ज़िंदगी के एक डायमेंशन में कोई बेहतरी लेके आ रहा है मगर बाकी तमाम फ्रंट्स पे वो बंदा फेलियर का शिकार हो रहा है, तो फिर ये कोई मुनासिब चीज़ नहीं है कि आप किसी एक डायमेंशन को बेहतर बनाएं और ज़िंदगी की बाकी डायमेंशंस को आप इग्नोर कर दें। क्योंकि जिंदगी तो बैलेंस का नाम है, अगर बिल्कुल आपकी जिंदगी के अंदर बैलेंस नहीं है तो डेफिनेटली कोई ना कोई खराबी मौजूद है, और आपके आसपास रहने वालों को इस हवाले से गौर करने की जरूरत है कि कहीं कोई आपका प्यारा मंशात की लत का शिकार तो नहीं हो गया। किस तरह आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि आपके इर्द गिर्द रहने वालों में से कोई शख्स मंशात का आदी तो नहीं है, किस तरह आप उसको बचा सकते हैं, और नशा क्या किरदार की खराबी है या फिर बीमारी है, इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन यहां वक्त हुआ ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो फिर ये जानने की कोशिश करेंगे कि आपके आसपास दाएं बाएं कौन कौन लोग मंशात का शिकार हैं। ब्रेक का वक्त है, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। इत्रत ज़ोहरा ड्रग स्पेशलिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे जानते हैं कि किस तरह मालूम किया जा सकता है आपके दाएं बाएं इस सोसाइटी के अंदर, मुआशरे के अंदर, आपकी वर्क प्लेस के ऊपर, हत्ता के आपके घर के अंदर कोई शख्स मंशात का शिकार तो नहीं है, और किस तरह उसको इस चंगल से छुटकारा दिलवाया जा सकता है। अतः ज़हरा साहबा, किस तरह मालूम करें कि मेरे दाएं बाएं आगे पीछे कोई शख्स जो है वो मंशात की इल्लत का शिकार तो नहीं?
अच्छा, इससे पहले कि मैं इस बारे में बात करूं कि वो ऐसी क्या अलामत हैं, ये बताना ज़रूरी है कि जो नशे की इकसाम हैं वो क्या हैं, जिस पे अभी हम बात कर रहे थे कि कुछ स्टिमुलेंट्स होते हैं, कुछ डाउनर्स होते हैं, जैसे शराब का जो शुमार है वो डाउनर्स में आता है, जो आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम को डाउन करते हैं, यानी पहले वो आपको एक्टिवेट करते हैं बट थोड़ी देर बाद वो आपको डाउन करने की तरफ शराब पीने जाते वालों को हैं। तुमने देखा है, वो घोलघपाड़ा करते नजर आते हैं, लड़ते झगड़ते नजर आते हैं, वो डाउन तो नहीं, वो तो हाइपर हो जाते मैं हैं। आपको यही बता रही हूँ कि जैसे ही शराब में, क्योंकि कुछ आर्टिफिशियल कैलोरीज भी मौजूद होती हैं, जैसे ही कोई इंटेक करता है तो उसके नतीजे में पर्सन जो है वो बहुत ज़्यादा एक्टिवेट हो जाता है, कॉन्फिडेंट हो जाता है, वो चीज़ें करता नज़र आता है जो उसकी शख्सियत का पार्ट नहीं होती हैं। लेकिन थोड़ी देर बाद, फॉर द टाइम बीइंग, वो रिलैक्सेंट इफेक्ट देती है और पर्सन जो है वो, जैसे कह जाए, रिलैक्स होने की तरफ जाता है। इसी तरह कुछ काइंड्स ऐसी हैं जो पेन किलर्स हैं, उसमें अगर मैं आपको बताऊं, हेरोइन या मॉर्फिन, जिसका इस्तेमाल बहुत आम है आजकल हमारी और ये सोसाइटी में, सदियों से मॉर्फिन का इस्तेमाल तो हो रहा है। बिल्कुल ऐसे ही है। और आजकल ये प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स के तौर पर बहुत ज़्यादा लोग इसकी बीमारी में आ रहे हैं कि अमूमन कैंसर के मरीजों को ये मॉर्फिन इंजेक्शन दिए जाते हैं या हाँ जी, टैबलेट्स? देखा जाए तो ये एक लाइफ सेविंग ड्रग है कि ऐसे तमाम मरीज जो कि पेन में हैं और पेन उनकी जान ले रही है, तो वहाँ पर पेन को ख़त्म करने के लिए, डिसेंसिटाइज करने के लिए मॉर्फिन का इस्तेमाल मेडिकली किया जाता है। लेकिन मैं जिस इस्तेमाल की बात कर रही हूँ वो इस्तेमाल कोई सेल्फ प्रिस्क्रिप्शन है, जिसमें मरीज़ अपनी यानी खुद इस्तेमाल कर रहा है और बार बार कर रहा है और बगैर बगैर किसी डॉक्टर किसी के एडवाइस के। बिल्कुल एडवाइस के कर रहा है, और ये मुख्तलिफ इकसाम में कर रहा है। जैसे कि यहाँ पर मैं जिक्र करना चाहूँगी कि पाकिस्तान में ख़वातीन का भी ड्रग्स का इस्तेमाल जो है वो बहुत आम है। अगर रेशो लिया हाँ, जाए तो 40% जो नशा इस्तेमाल करने वाले आपको मिलेंगे वो उनमें से, यानी बड़ी रेशो जो है वो ख़वातीन की है। और डॉक्टर साहब, ये ख़वातीन, बहुत बड़ा स्टेटमेंट है कि 60% मर्द और 40% औरतें पाकिस्तान के अंदर ड्रग्स इस्तेमाल करती बिल्कुल हैं। जो फिगर डॉक्टर साहबा दे रही हैं इंतहाई खौफनाक और काबिल तवज्जो है कि 100 में से 60% मर्द और 40% औरतें हैं जो मंशात इस्तेमाल करती हैं। जी डॉक्टर अच्छा, साहबा, इसमें काबिले अफसोस बात यह है कि ख़वातीन एक तो फोरम पे नहीं आती, ख़वातीन इलाज में नहीं आती, और दूसरा ख़वातीन को ज़्यादातर जो ड्रग्स वो इस्तेमाल कर रही हैं उनको उनके बारे में नो हाउ भी नहीं है कि वो ये ड्रग इस्तेमाल कर रही हैं। जैसे अगर किसी दिन बाय चांस उन्होंने कोई मॉर्फिन का इंजेक्शन लिया है जिससे उन्होंने अच्छा महसूस किया है और वो बार बार इसका इस्तेमाल करने की तरफ जाती हैं, तो उनकी डिटीरोशन, उनकी हालत बिल्कुल वही होती है जो किसी हेरोइन लेने वाले इंसान की होती है। उनके ब्रेन के वही पार्ट डैमेज होते हैं जो किसी हेरोइन यूज़र के होते हैं, लेकिन ख़वातीन को ना तो डायग्नोज किया जाता है और ना ही उनको ट्रीटमेंट सेंटर तक लाया अच्छा डॉक्टर जाता साहब, है। एक मेरा तजिया है वो ये कि कुछ लोगों को डॉक्टर्स प्रिस्क्राइब करते हैं कि जी आपको ये पेन है, आपकी टांग टूट गई है, ये वट एवर, आपको ये मेडिसिन इस्तेमाल करनी है, लेकिन उस मेडिसिन के विड्रॉल का तरीकाकार हमारे MBBS डॉक्टर्स भी नहीं बताते। इसके विड्रॉल के लिए क्या माहिर नफ्सियात के पास आना जरूरी है या फिर वो डॉक्टर ही इसके विड्रॉल की तैयारी करते हैं, लेकिन हम लोग जब देखते हैं कि जी दर्द कम हो रही है तो हम वो मेडिसिन लेना शुरू कर देते हैं और फिर हम एडिक्ट हो जाते हैं और उससे विड्रॉल मुमकिन नहीं हो पाता। इस हवाले से आप डॉक्टर्स को क्या एडवाइस करेंगी, पेशेंट्स को क्या कहेंगी, किस तरह ये विड्रॉल मुमकिन है? देखिए, पेशेंट्स को तो मैं ये एडवाइस करूँगी कि कोई भी दवाई वो डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक ही इस्तेमाल करें, बगैर हिदायत के वो दवाई इस्तेमाल ना करें। और जहाँ तक डॉक्टर्स की बात है तो डॉक्टर्स को आइडिया होता है कि ये नारकोटिक्स है और ये अपनी नेचर में एडिक्टिव है, और जो लीगल प्रैक्टिसेज हैं उनमें इस किस्म की दवाइयों का इस्तेमाल ज़रूरत के मुताबिक ही किया जाता है। ऐसा नहीं होता कि बिला वजह किसी को पेन किलर्स दिए जाए, ऐसा नहीं होता लीगल प्रैक्टिसेज में। नहीं, बिला वजह तो डेफिनेटली नहीं दिए जाते, लेकिन उसके एक विड्रॉल का भी तरीका है हाँ कि जी, आपको दर्द है, डेफिनेटली आपको उसके लिए पेन किलर की जरूरत है। अब वो पेन किलर आपने लेना शुरू किया है, आप उसके एडिक्ट हो गए हैं, आपका फॉलोअप नहीं है डॉक्टर के पास और डॉक्टर भी ये कोशिश नहीं करता कि मैंने इसको अगर कोई पेन किलर लिख के दिए हैं, कोई ड्रग्स जो है वो ऐसी मैंने इसे दी हैं जो इसके लिए बेहतर है फॉर द टाइम बींग, उसका विड्रॉल कैसे मुमकिन है? पेरेंट्स अच्छा को, लवाहकीन को उस पर कैसे नजर रखनी अच्छा चाहिए? इसमें जैसे मैंने लीगल प्रैक्टिस की बात की, तो इसमें मैं आपको राय साहब ये बता दूं कि कोई भी पेन इतनी देर एग्जिस्ट नहीं करता,
कि कोई पर्सन उस दवाई का एडिक्ट हो जाए, तो जो दवाइयाँ अपनी नेचर में एडिक्टिव भी हैं उन दवाइयों को जब तक एब्यूज़ नहीं किया जाता, देयर आर सम स्टेजेस ऑफ एडिक्शन जिसमें हम पहले किसी सब्सटेंस के यूज़र होते हैं, फिर हम उसके एब्यूज़र बनते हैं और फिर हम एडिक्शन में जाते हैं। तो ये जो इलाज मुआलजे का इस्तेमाल है उसमें हम यूज़र हो सकते हैं, हम एब्यूज़र भी हो सकते हैं, लेकिन उसमें हम एडिक्ट नहीं हो सकते। एडिक्ट हम तभी होते हैं जब हम उस सब्सटेंस को बार बार और इस्तेमाल करते हैं और वहाँ पर कोई बेबसी की कैफियत हम डेवलप कर जाते हैं जिसमें हम उस चीज़ के इस्तेमाल को रोक नहीं पाते। जैसे कमजोरी दिखाते हैं, जहां पर हम ये बिल्कुल समझते हैं कि अब इसके बगैर चारा नहीं है, हम इतने लाचार और बेबस हो चुके हैं कि हम इन मंशियात से जो है वो छुटकारा नहीं पा सकते। तो क्या वो जो लोग मंशियात इस्तेमाल कर रहे हैं वो आइसोलेट हुए होते हैं, अपने ऊपर उन्होंने एक खौल चढ़ाया होता है, या उन लोगों ने जवाब पैदा किए होते हैं मंशियात से विड्रॉल ना करने के? देखिए, मैं जहाँ तक बात आपको करूँ, आपके सवाल में दो तीन किस्म की चीज़ें जिन्हें डिस्कस करना चाहिए। नंबर वन तो ये कि वो लोग मर्जी से ड्रग नहीं कर रहे, वो ड्रग के चुंगल में फंस गए हैं। आम तौर पे ये सोचा जाता है कि ये जो ड्रग कर रहा है ये ड्रग अपने हाथों से कर रहा है, यानी अपने हाथ का इस्तेमाल कर रहा है। तो इसका मतलब ये है कि इंसान जो काम भी करता है वो अपने हाथ से अपनी मर्ज़ी के मुताबिक करता है। ऐसा नहीं है, ये एक बीमारी है और इसमें उसकी मर्ज़ी ही तो बीमार हो गई है और वो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ये नहीं कर रहा। एक मर्तबा वो ड्रग करता है और वो ड्रग से कुछ बेहतर महसूस करता है और दूसरी दफ़ा भी वो अपनी मर्ज़ी से कर सकता है, लेकिन जहाँ हम जिस स्टेज की बात करें एडिक्शन, वहाँ पर मर्ज़ी बीमार हो जाती है, वहाँ मर्ज़ी चलती नहीं है, वहाँ बेबसी की ऐसी कैफियत है जिसमें पर्सन ना तो अपनी मर्ज़ी से ड्रग छोड़ सकता है और ना ही वो अपनी मर्ज़ी से इलाज में आता है। अगर मैं आपको वर्ल्ड वाइडली बताऊं तो दुनिया में 99% पेशेंट्स इलाज में खुद नहीं आते, उनको इलाज में उनकी फैमिली या उनके गार्डियंस ही लेके आते हैं, क्योंकि पेशेंट इस काबिल नहीं है कि वो अपनी मर्ज़ी इस्तेमाल करके ड्रग को टेपर कर सके या ड्रग को कम कर सके। ऐसे में बहुत सारे मिथ्स भी हैं, जैसे फैमिली, बहुत सारी फैमिलीज़ के साथ मेरी बात होती है तो फैमिलीज़ ये समझती हैं कि जिस दिन ये खुद चाहेगा ड्रग छोड़ना उस दिन हम इसका इलाज कराएंगे, तो ऐसा नहीं है। ये बीमारी किस किस्म की बीमारी है इसके ऊपर बातचीत होनी चाहिए। लेकिन डॉक्टर साहब, हमारा जो लॉ ऑफ द लैंड है वो ये कहता है कि पेरेंट्स हों पेशेंट के, वो मरीज को जबरदस्ती हॉस्पिटलाइज नहीं कर सकते। और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साबिक जो थे साकिब निसार साहब, उन्होंने भी इस हवाले से शो मोटो लिया था और बहुत सारे एडिक्शन सेंटर बंद करवा दिए थे। अब जो पेशेंट ड्रग्स का शिकार है उसको तो पता ही नहीं है कि दुरुस्त क्या है, गलत क्या है, इलाज मैंने किससे करवाना है, किससे नहीं करवाना, कहाँ मुझे जाना चाहिए, ये फैसला तो आपके लवाहकीन करते हैं। और जब आपका लॉ ऑफ द लैंड जो है वो आपको इस किस्म की प्रोटेक्शन देता है, तो फिर तो आप ड्रग्स की तादाद में जो इस्तेमाल करने वाले लोग हैं उसमें इजाफा करेंगे, इसमें कमी तो नहीं आएगी? अच्छा, इसमें मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा गाइड करना चाहूँगी कि साइंस ने चूंकि बहुत तरक्की की है एडिक्शन के ट्रीटमेंट में, तो अब जो ट्रीटमेंट हो रहा है बाकायदा जो साइंटिफिक मेथड के थ्रू हो रहा है उसमें सबसे पहला काम जो किया जाता है वो पेशेंट की विल के ऊपर किया जाता है, यानी पेशेंट को फैमिली के थ्रू राज़ी किया जाता है इस चीज़ पे कि वो इलाज की तरफ आए। कुछ तरीके ऐसे हैं जिसमें फैमिली इंटरवेंशन को स्ट्रक्चर किया जाता है, यानी फैमिली की मुदाखलत मरीज़ की ज़िंदगी में एक स्ट्रक्चर के तहत की जाती है जिसमें फैमिली को वो तरीका सिखाया जाता है जिसके थ्रू फैमिली मरीज़ से मुनासिब अंदाज में बातचीत करती है, जिसमें फैमिली अपनी ज़रूरियात बताती है, फैमिली मरीज़ को ये बताती है कि आप हमारी ज़िंदगी के कितने अहम पार्ट हैं, आपकी ज़िंदगी हमारे लिए कितनी अहम है और हम क्यों चाहते हैं कि आप नशे की बीमारी से छुटकारा हासिल करने के लिए डॉक्टर साहब, इलाज टू हो बी जाए। वेरी ऑनेस्ट, ये तरीक़ाकार मुझे यूँ महसूस होता है कि शायद पाकिस्तान के या पूरी दुनिया के अंदर मुमकिन नहीं है, क्योंकि वो जो मंशियात का आदि शख्स है उसका तो जहन काम ही नहीं कर रहा, उसे अपने अच्छे और बुरे का तो अंदाज़ा ही नहीं है। फैमिली वाले उसे जितनी मर्जी अच्छी बातें बताएं, इवन कुरान और हदीस उसके सामने रख दें, उसके ऊपर असर नहीं होगा, क्योंकि वो अपने स्टेट ऑफ माइंड के अंदर ही नहीं है, वो अच्छा और बुरा समझने की तमीज़ ही नहीं रखता। तो फिर ये मेथड कैसे कामयाब होगा? देखिए राय साहब, ये मैं जिस हवाले से बात कर रही हूँ ये एक प्रैक्टिकल थॉट मैं आपके सामने रख रही हूँ। इसमें हम ऐसे हज़ारों मरीज़ों के ऊपर काम कर चुके हैं जो अपने आप में नहीं होते, अपनी बेहतरी को सोचने के काबिल नहीं होते, लेकिन फिर भी जिस वक्त वो नशा कर रहे होते हैं तो बीच बीच में उनको ऐसी इनसाइट आती है
कि ये नशा मेरी ज़िंदगी को बर्बाद कर रहा है, और उन्हीं पॉइंट्स को फैमिली यूटिलाइज करती है और फैमिली मरीज़ से बातचीत करने की तरफ जाती है। हाँ, इसमें थोड़ा बहुत ज़ोर ज़बरदस्ती ज़रूर किया जाता है जहाँ पेशेंट बिल्कुल ही रिसेप्टिव नहीं है। और रिसेप्टिविटी की अगर मैं आपको बात बताऊं तो इसमें कोई 7 से 14 दिन का टाइम लगता है जिसमें पेशेंट की बॉडी से ड्रग डिटॉक्स होती है और पेशेंट रिसेप्टिविटी की तरफ आता है, जिसमें पेशेंट को इस काबिल बना लिया जाता है मेडिकली कि वो मुनासिब अंदाज में बातचीत कर सके और अपने भले और बुरे के ऊपर माहरीन से मदद ले सके। यानी और 7 से 14 दिन ऐसे हैं जब आप मरीज को अगर विड्रॉल की तरफ लाना चाहें तो उसके जिस्म से वो मंशियात का असर खत्म हो सकता है और वो आपकी बात सुनने समझने के काबिल हो सकता है। लेकिन डॉक्टर साहब, इससे पहले भी एक फेज है, वो फेज है कि किस तरह ये पहचान सकें, किस तरह ये जान सकें हमारा कौन सा प्यारा मंशियात का आदी है, उसके रवैये के अंदर क्या तब्दीलियां आई हैं, वो उसका उठना बैठना किन लोगों के अंदर है, हाउ टू चेक देम। अच्छा, ये बड़ा अहम सवाल है। ये मेरा ख्याल है तमाम माँ बाप को, तमाम पेरेंट्स को इस बारे में जायज़ा लेते रहने की ज़रूरत है कि उनका बच्चा कहीं किसी तब्दीली का शिकार तो नहीं हो गया। तब्दीली बड़ा ख़तरनाक लफ्ज़ है, तो इसी सियासी हवाले से भी बिल्कुल सियासी हवाले से। और ये तब्दीली अगर बच्चे की ज़िंदगी में भी माँ बाप देखें तो ख़तरा महसूस ज़रूर करें कि अगर वो अपनी बुनियादी शख्सियत से थोड़ा सा हट के कुछ काम करता नज़र आ रहा है। जैसे मैं अगर आपको शुरू शुरू की मंशियात का इस्तेमाल बताऊं, जब वो यूज़र की स्टेट में है तो वो आपको एक पार्टी बॉय नज़र आएगा, वो आपको बहुत ज़्यादा वक्त ज़ाया करता हुआ नज़र आएगा, दोस्तों में बहुत ज़्यादा आना जाना नज़र आएगा, पैसे का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा नज़र आएगा एज़ कम्पेयर टू प्रीवियस टाइम। वो बहुत ज़्यादा पैसे इस्तेमाल कर रहा होगा और नित नई चीज़ें खरीदने की तरफ जा रहा होगा, जो कि उसके पास एविडेंस भी शायद पूरे ना हो कि वो ये चीज़ें खरीद भी रहा है कि नहीं। और इसके साथ साथ वो बहुत एक्टिव नज़र आ रहा होगा, बाज़ औक़ात ऐसे बच्चों के ग्रेड्स भी बहुत अच्छे नज़र आ रहे होते हैं। लेकिन ये वो ड्रास्टिक चेंज है जहाँ माँ बाप को खुश होने की बजाय कुछ ख़तरे को महसूस करने की ज़रूरत होती है। और जैसे जैसे ये चीज़ यानी नशा अपनी अगली स्टेजेस की तरफ जाता है तो जिस किस्म के पर्सनालिटी चेंज देखे गए हैं उसमें मूड के काफ़ी इश्यूज होते हैं, एंगर, एग्रेशन, टेंट्रम थ्रो करना, बच्चा बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े की तरफ जाता है और आइसोलेशन की तरफ जाता है, वो ज़्यादा फैमिली में बैठना पसंद नहीं करता, रातों को जागना, घर देर से आना और फैमिली से आइसोलेट रहना। और बाज़ औक़ात अगर मैं आपको इसमें ये भी बताना चाहूँगी कि ड्रग टू ड्रग भी उसके रवैये वेरी करते हैं। जैसे अगर वो माइंड बेंडर्स का इस्तेमाल कर रहा है, चर्स का इस्तेमाल ज़्यादा कर रहा है, तो चर्स के इस्तेमाल से एक कॉमन फिनोमेना है कि वो पैरानोया होने की तरफ जाता है। वो पैरानोया यानी क्या होता है जी? पैरानोया जो है जिसमें वो शक शुबे की बीमारी का शिकार हो जाता है, जिसमें वो अपने ख़ास तौर पे अपने घर वालों को शक की नज़र से देख रहा होता है। और इसमें बहुत सारे केसेस जो हमने देखे हैं तो पेशेंट अपने प्यारों के लिए शक का इजहार बहुत ज़्यादा करना शुरू हो जाता है। जैसे एक स्टेज वो भी आती है कि वो अपने घर वालों के हाथ से लेकर खाना खाना या पानी पीना भी गवारा नहीं करता, उसे लगता है कि वो मुझे जहर देना चाहते हैं या वो इसमें कुछ मिला के मुझे पिला रहे अच्छा, कुछ हैं। मंशियात इस्तेमाल करने वालों के अंदर ये टेंडेंसी भी देखने के अंदर आई है कि जी मैं तो आज गया था, फलाने बुजुर्ग के साथ मेरी मुलाकात हो गई, फलाना वजीर आजम मेरे पास आया था, मुझे ये पोर्टफोलियो मिल गया, इस किस्म की टेंडेंसी भी होती है। हाँ जी बिल्कुल, ये जिन सिम्टम्स का आप जिक्र कर रहे हैं हमारी ज़बान में से हम साइकोसिस कहते हैं, और ये जिन इकसाम में मैंने माइंड बेंडर्स का जिक्र किया है तो ये वो इकसाम है मंशियात की जिनमें चर्स का नाम सबसे ऊपर आता है। ये आपको ऐसी ज़हनी हालत देती हैं जिसमें आपको ऐसी सोचें आती हैं जो सोचें हकीकत नहीं होती, यानी इंसान साइकोसिस का शिकार होता है। और अगर साइकोसिस को मैं आम जबान में बताऊं तो इसका मतलब है कि हकीकत से दूरी इख्तियार करना, ऐसी दुनिया में जाके बस जाना जिसका कि हकीकत से कोई ताल्लुक ना बाबा हो। जी आ गए हैं जी, मेरे पास ये तावीज़ बिल्कुल आ गया आपके लिए, और फिर मैंने अल्टीमेटली ये भी देखा है कि वो लोग फिर बाबे बन जाते हैं, लोगों बिल्कुल, के मसाइल हल करने के लिए बैठ जाते हैं जिनके अपने मसाइल हल नहीं मैं होते। आपको बताऊं तो ये बड़ी काबिले अफसोस बात है कि बहुत सारे मज़ारों पे और ऐसी जगहों पर आपको ऐसे डिसफंक्शनल लोग नज़र आते हैं
जो मनशियात को इस्तेमाल करते हैं, जिसका नाम उन्होंने बूटी रखा होता है, जिसको कि भंग कोई कहते हैं। भंग या पाक नशा कहा जा रहा होता है, जिसके इस्तेमाल के बाद उन वो हाल में चले जाते हैं या वो उनको कोई इंट्यूशंस होती हैं। तो इनफैक्ट वो क्या हो रहा होता है कि वो आपके ब्रेन स्ट्रक्चर को डिस्ट्रॉय कर रही होती है वो बूटी, जिससे कि आप अगर देखें उनकी लाइफ फंक्शनल नहीं है। और इवन दो कि हमारे मजहब में भी इसकी गुंजाइश नहीं है कि आप डिसफंक्शनैलिटी की तरफ चले जाएं और आप अपनी ज़िंदगी को मल्टी डायमेंशनली ना गुजारें, तो ये कोई मुनासिब बात जी, नहीं है मजहबी तौर मंशियात पर का भी। इस्तेमाल यकीनन बर्बादी की बात है और कोई भी मजहब इसके हवाले से आपको सपोर्ट नहीं करता। तमाम मजाहब, चाहे वो क्रिश्चियनिटी है, हिंदुइज्म है, बुद्धिज्म है या फिर इस्लाम है, वो आपको मंशियात से दूरी की बात करते हैं। वो बात करते हैं कि आप अपने प्रॉपर स्टेट ऑफ माइंड के अंदर हों, आपके अंदर सोचने समझने की सलाहियतें हों। नशा कोई भी पाक या नापाक नहीं होता, नशा सिर्फ और सिर्फ तबाही ही हुआ करता है। आजकल मंशियात की कई मजीद इकसाम आ गई हैं, जिसके अंदर ये कहा जाता है कि ये सिंथेटिक नशा है, ये कुदरती नशा है। कुदरती नशा ज्यादा नुकसान नहीं करता, जबकि सिंथेटिक नशा ज्यादा नुकसान करता है। वक्त हुआ है ब्रेक का। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो इन सिंथेटिक और नेचुरल ड्रग्स के हवाले से हम बात करेंगे डॉक्टर इथरत से। वक्त हुआ है ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाजरीन। बात हो रही थी सिंथेटिक और नेचुरल ड्रग्स की। क्या सिंथेटिक नशा ज्यादा नुकसानदेह है या फिर नेचुरल जो नशे हैं उसका कोई ज्यादा नुकसान नहीं है, ये तो हमें बेहतर डॉक्टर इतरत ही बता सकती हैं। जी डॉक्टर। नेचुरल नशों की बात हुई, लेकिन आजकल जो नेचुरल नशे कभी माजी में इस्तेमाल हुआ करते थे, अब ऐसा नहीं है। जैसे मैं हैश की बात करूं या चरस की बात करूं, तो 50 साल एफ्यूम भी है पहले, उसके हाँ अंदर जी, और एफ्यूम भी है। भांग। अगर 50 साल पहले आप इस किस्म के नशों को अगर आप स्टडी करते थे, जैसे लोग 30 30 साल अगर चरस का इस्तेमाल करते थे, तो वो उसकी बीमारी का शिकार नहीं होते थे। उसके पीछे रीज़न ये है कि उसमें केमिकल THC डाला जाता है, जिसकी मकदार माजी में बहुत कम हुआ करती थी, जिससे कि ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ करता था। लेकिन अगर आज आप उन नशों की हालत देखें, तो वो वैसे नहीं है जैसे माजी में हुआ करते थे। यहाँ मैं छोटा सा एक वाक्या रिपोर्ट करूँगी। एक मरतबा ड्रग सेंटर में मैंने एक डीलर से बात की, जो कि अपने ट्रीटमेंट के लिए वहाँ पर मौजूद था, और मैंने उससे यही सवाल किया कि ये क्या वजह है कि सिंथेटिक नशे भी नेचुरल नशे भी आजकल इतना नुकसान दे रहे हैं, जैसे कि सिंथेटिक नशे, तो इसके पीछे क्या कॉज है। तो उसने मुझे बड़ा ही एक लेमैन सा कॉज बताया, जो कि मेरी मालूमात में भी इजाफा कर गया। उसने मुझे बताया कि अगर हमारे पास एक डीलर के तौर पर मेरे पास अगर 1 किलो हैश आती है और मेरे पास कंज्यूमर्स ज़्यादा हैं, कस्टमर्स ज़्यादा हैं, और मैंने किसी को नाराज़ नहीं करना, तो मैं उस 1 किलो चर्स में मैं मेहंदी मिक्स करता हूँ, और जब मैं मेहंदी मिक्स करता हूँ तो उसकी मकदार तो ज़्यादा हो जाती है, लेकिन इसका इफ़ेक्ट कम हो जाता है। फिर मैं उसके इफ़ेक्ट को बरकरार रखने के लिए उसमें थोड़ा सा हेरोइन पाउडर मिक्स करता हूँ, मैं माय गॉड। उसमें नींद की गोलियाँ डालता हूँ, मैं उसमें सिंथेटिक्स डालता हूँ। और अगर मैं आपको ये बताऊँ कि वो जो नशा इस वक्त मार्केट में अवेलेबल है, ये वो चीज़ें हैं जो मैं और आप भी नहीं जानते कि वो आप ख़रीद क्या रहे हैं और आपको मिल क्या रहा है। क्योंकि हमारी स्टेट में अगर देखा जाए, तो दूध और गोश्त हमें जो कि दिखा के बता के बेचा जा रहा है, उसकी क्वालिटी कंट्रोल के ऊपर हमारी हुकूमत काम नहीं कर पा रही है, और हम अपने तौर पर बकरा खाते हैं, बाद में पता चलता है हमने गधा खाया। और इसी तरह दूध कहीं अवेलेबल नहीं है पूरे लाहौर सिटी में। तो आप मुझे ये बताएं, जो चीज़ें अंडर द कारपेट रख के बेची जाती हैं, जो छुपा के बेची जाती हैं, जो कि दिखाई नहीं जाती, उन चीज़ों की क्वालिटी के ऊपर अब आप सोच सकते हैं कि क्या होता होगा। डॉक्टर साहब, आपने क्वालिटी की बात की तो कुछ ममालिक की रिसर्च, आज जब प्रोग्राम की तैयारी कर रहे थे तो मैंने देखा कि कुछ ममालिक ऐसे हैं जहां पर ये मंशियात आपको कैंडीज की सूरत के अंदर भी मिल रही हैं, जहां पर ये मंशियात आपको काउंटर्स के ऊपर अवेलेबल हैं और उनकी एक कीमत है, सरकार उनके ऊपर चेक एंड कंट्रोल रखती है। क्या वो मंशियात नुकसानदेह नहीं है? देखिए, इस पे बहुत सारी रिसर्चेस मौजूद हैं। जैसे अगर मैं अमेरिका कनाडा की कुछ स्टेट्स की बात करूं, तो वहाँ पर इवन कैनाबिस, हॉलैंड, हाँ जी, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज के अंदर भी हैं। कैंडीज में हैं, सिगरेट्स के ऐसे ब्रांड्स हैं जो कि हैश के साथ हैं। और इसका मतलब ये नहीं है, वहाँ की गवर्नमेंट ने डिक्लेयर किया है और ये उसका मकसद हरगिज़ नहीं है। उन्होंने बताया कि ये ड्रग्स हार्मफुल नहीं है। इसको
लीगलाइज करने का मकसद उनका सिर्फ ये है कि वो इसको लीगल वे में बेचेंगे तो ये इसके हार्म्स को कंट्रोल कर सकेंगे, इसकी क्वालिटी को इंश्योर कर सकेंगे। और वेस्ट में चूंकि बहुत ज़्यादा ड्रग्स का इस्तेमाल है, तो वहाँ पर इसकी क्वालिटी को मेंटेन करने के लिए इसको लीगलाइज और किया फिर गया है वही कुछ सिंथेटिक स्टेट्स और में। नेचुरल नशे की बात भी आ जाएगी। बिल्कुल ऐसी है। अच्छा, यहाँ पे राय साहब बड़े मज़ेदार फैक्ट एंड फिगर मेरे पास हैं, क्योंकि फील्ड में मेरा काम का तजर्बा बहुत ज़्यादा है। एक मरतबा बड़ा अजीब वाक़या हुआ मेरे साथ कि मेरे पास एक पेशेंट आया जिसने कि रिपोर्ट ये किया कि वो हैश लेता है और पिछले कई साल से वो इसकी एडिक्शन में है। और जब हमने उसका ट्रीटमेंट स्टार्ट किया तो जो विड्रॉल उसे आए और हमने उसके विड्रॉल मैनेज किए, तो वो विड्रॉल हेरोइन के थे। तो मैंने उससे बार बार पूछा कि क्या आपको यकीन है कि आपने हैश के अलावा कभी कोई और नशा नहीं किया? तो उन्होंने कहा, हाँ जी, मुझे बिल्कुल यकीन है, मैं सिर्फ हैश ही इस्तेमाल करता रहा हूँ, मैंने कभी पाउडर या हेरोइन इस्तेमाल नहीं की। लेकिन ये वही बात है कि बाज़ औक़ात मरीज़ों को ख़ुद भी नहीं पता होता कि वो क्या इस्तेमाल कर रहे हैं। जैसे अभी हाल ही में एक मरीज़ मेरे पास मौजूद था जिसने के दावा ये किया था कि वो हेरोइन यूज़ करता है, लेकिन जब हमने उसकी स्क्रीनिंग की, उसका यूरिन टेस्ट किया, तो उसमें आइस थी। यानी उसको हेरोइन बता के आइस दी जा रही थी। और आजकल माशरे में इस किस्म की चीज़ें, जैसे मैंने बताया आपको कि क्वालिटी के ऊपर कंट्रोल डेवलप करना बहुत मुश्किल है। डू यू जी सजेस्ट के दीगर ममालिक की तरह पाकिस्तान के अंदर भी जो नेचुरल मंशियात हैं या जो जो उनके कोई नुकसान कम हैं उनको हम लाइसेंसिंग के थ्रू जो है वो आम कर दें और उसकी इजाज़त दे दें, उससे माशरे के अंदर कोई बेहतरी का इम्कान मुमकिन है? देखिए, जहाँ तक बात मैं करूँ कि नुकसानात कम हैं, तो नुकसानात सबसे ज़्यादा जिस ड्रग के हैं वो एक सिंपल सिगरेट है। अगर मैं मौत की रेशो आपको बताऊँ तो दुनिया में हर 20 सेकंड में एक पर्सन मर रहा है, वो सिंपल सिगरेट की वजह से मर रहा है। नुकसानात में सबसे बड़ी ड्रग आजकल मानी जाती है आइस, जो कि सिंथेटिक नशा सबसे ख़तरनाक है। लेकिन उसके बावजूद जो मौत की रेशो है वो सिंपल सिगरेट से है। और बहुत सारी अमवात ऐसी हैं जो सिगरेट के नीचे रिपोर्ट नहीं की जा रही, लेकिन उसकी वजह भी सिगरेट है। तो अगर मैं आपको ये बताऊं कि सिगरेट हमारे माशरे में लीगलाइज है और उसको आमतौर पे बेचा जा रहा है, तो बाकी मंशियात को भी अगर लीगलाइज कर दिया जाएगा तो मेरा ख्याल है उसकी इस्तेमाल में कमी या ज़्यादती वाकया नहीं होगी। लेकिन मैं ये बात फिर भी कहने की ज़रूरत नहीं रखती कि इन चीज़ों को लीगलाइज कर दिया जाए। यहाँ पर जो काम तो करने हल की क्या है, ज़रूरत सोल्यूशन है, क्या है? प्रोग्राम के बिल्कुल हाँ आखिरी जी, हिस्से के अंदर है, क्या सजेस्ट करेंगी आप गवर्नमेंट को कि किस तरह इसके ऊपर कंट्रोल किया जाए? क्योंकि जो फैक्ट्स एंड फिगर हमारे पास आए हैं उसके अंदर ड्रग कंट्रोल करने के हवाले से तो काम किया जा रहा है कि किस तरह इसकी स्मगलिंग को रोका जाए, किस तरह शहरों के अंदर इनकी आमद को रोका जाए, लेकिन जो लोग ड्रग्स इस्तेमाल कर रहे हैं उनको क्योर करने के लिए, उनकी सेहत के लिए हुकूमत की जानिब से कोई इकदाम नहीं किए जा रहे हैं। और जो लेटेस्ट रिपोर्ट आई है और जिसकी रोशनी के अंदर हुकूमत है पंजाब ने ये स्टेप लिया है कि तमाम मेडिकल कॉलेजेस के तलबा का टेस्ट लाजमी करार दे दिया है, हर साल उनके टेस्ट होंगे और ये मालूम करने की कोशिश की जाएगी कि कौन कौन लोग और किस रेशो के साथ मंशियात का इस्तेमाल तलबा के अंदर हो रहा है। सो ये बड़ी एक अलार्मिंग सूरत हाल है, लेकिन इसका क्योर क्या सिर्फ ये टेस्टों के साथ मुमकिन हो सकेगा या हमें हुकूमती सतह के ऊपर कोई बड़ा स्टेप उठाने की जरूरत है? बिल्कुल हमें बड़ा स्टेप उठाने की ज़रूरत है। मैं अगर राय साहब सोल्यूशन की बात करूं, तो आज ये जो प्रोग्राम, आज हम बाहम यहाँ पर हैं, आप इस पे बात कर रहे हैं और मुझसे आप इस बारे में पूछ रहे हैं, तो ये वो सोल्यूशन है। यानी सोल्यूशन ये है कि लोगों को इसके बारे में अवेयर किया जाए। हम इसके बारे में, क्योंकि ये बहुत बड़ा इशू है, बहुत बड़ा मसला है, हम इसके ऊपर बात बिल्कुल उसी तरह करें जैसे हम बात करते हैं कि टमाटर बहुत महंगे हो गए हैं, या हम बात करते हैं कि मुल्क में लोगों में अदम बर्दाश्त पैदा हो गई है, या हम बात करते हैं कि पेट्रोल का रेट जो है वो आसमान से बातें कर रहा है। तो ये सब प्रॉब्लम्स हैं और हम इन पे बात करते हैं, लेकिन हम ड्रग्स के बारे में अंडर द कारपेट कर देते हैं इस नहीं मौजू डॉक्टर को। साहब, मैं समझता हूँ कि बात होती है ड्रग्स के ऊपर कि मंशियात का इस्तेमाल बढ़ता जा रहा है, लेकिन उसके क्योर की जानिब कदम नहीं उठाया जाता, ना अच्छा, सोसाइटी की जानिब से, ना पेरेंट्स की जानिब से, हत्ता के गवर्नमेंट इस हवाले से खामोश नजर बिल्कुल। आती है। मैं आपको अगर इसमें अपना तजर्बा बताऊं कि पेरेंट्स तो इसके ऊपर बिल्कुल भी बात नहीं करते, यहाँ तक कि जब उनका बच्चा रॉक बॉटम को टच करके ट्रीटमेंट सेंटर में भी होता है, तो माँ बाप से जब ये कहा जाता है कि आप इनको अजर्ट करें, इनको ये बताएं कि शराब ने इनकी ज़िंदगी को किस नहज पे पहुँचाया या हेरोइन इनके साथ क्या कर गई है,
तो माँ बाप जिस वक्त बात करने जाते हैं तो वो अपने बच्चे से ये बात करते हैं कि वो जो गंदी सी चीज़ तुम इस्तेमाल करते थे वो कोई मुनासिब बात नहीं थी। तो माँ बाप हिम्मत पैदा नहीं करते कि अपने मुंह से इन सब्सटेंसेस के नाम वो अपने बच्चों के सामने ले सकें, जबकि ये हमारे माशरे का एक जेन्युइन मसला है। अगर मैं यहाँ पे एक छोटा सा वाक्या आपको रिपोर्ट करूँ कि मेरा एक पेशेंट जो जिसका ताल्लुक अफगानिस्तान से था, और मैंने उससे ये सवाल पूछा कि आप अफगानिस्तान से यहाँ इलाज की गर्ज से आए हैं, तो अफगानिस्तान में तो नशे के यूज़र्स बहुत ज़्यादा होंगे क्योंकि पूरी दुनिया का 80% जो ओपियम है वो अफगानिस्तान में काश्त किया जाता है और अफगानिस्तान से ये पूरी दुनिया में पोर्ट होता है, तो वहाँ पर चूंकि ये प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा है तो वहाँ पर लोग इस्तेमाल बहुत ज़्यादा करते होंगे। तो उन्होंने बड़ी एक हैरत अंगेज़ बात मेरे सामने की, उन्होंने कहा कि अगर मैं आपको वहाँ का रेशो बताऊँ तो वहाँ पर ड्रग्स का यूजेज 0% है। माय वहाँ गॉड, पर जितने लोग आपको एडिक्ट मिलेंगे या तो वो लोग हैं जो चमन जाते हैं यानी पाकिस्तान बॉर्डर पे जाते हैं कामकाज करने, या वो ईरान जाते हैं मेहनत मजदूरी करने, या वो यूरोप साइड पे जाते हैं पढ़ने या किसी नौकरी के सिलसिले में। उस हवाले से अगर देखा जाए तो वहाँ पर आपको कोई एडिक्ट मिलेगा, लेकिन वहाँ के नेटिव लोग आपको एडिक्शन में नज़र नहीं आएंगे। और उसकी जो सबसे बड़ी वजह उन्होंने मुझे बताई वो वजह ये थी कि किंडरगार्टन में उनके बच्चों को जिस वक्त सबक पढ़ाया जाता है तो एक छोटा सा चैप्टर ऐड किया जाता है उनकी किताब में एडिक्शन डिजीज़ कॉन्सेप्ट के ऊपर, और जैसे जैसे बच्चे बड़े होते जाते हैं उस चैप्टर को बढ़ा दिया जाता है, यानी बच्चों के पास वो साइंटिफिक मालूमात है कि ये ड्रग्स हमारे साथ करती क्या हैं और इन ड्रग्स का इस्तेमाल करके हमारी ज़िंदगी किस तरफ जा सकती है और इसके क्या क्या नुकसान आते हैं। और जब उनके ऊपर खुल के बात की जाती है, खुल के मालूमात दी जाती है, तो डेफिनेटली लोग इसके इससे बचाव की तदाबीर खुद करते डॉक्टर हैं। साहब, ये सिलेबस, ये सारी चीजें हमारे सिलेबस के अंदर शामिल नहीं होनी चाहिए? हमारे बच्चों को इब्तिदा के अंदर नहीं बताना चाहिए कि ये किस तरह आपको नुकसान दे सकती है? बिल्कुल, मैं इसी तरफ तो आ रही हूँ, मैं आपसे यही बात तो कर रही हूँ कि खुल के बात होनी चाहिए। हमारे यहाँ तो अगर मैं आपको बताऊँ कि इतना ज़्यादा स्टिग्माइज किया जाता है, मैंने बहुत सारे केसेस ऐसे देखे हैं कि जब मरीज़ नशा कर रहा होता है और छुप के वो कर रहा होता है या समहाउ लोगों को पता भी होता है, मगर नशा करते हुए उसकी ज़िंदगी में कोई स्टिग्मा अटैच नहीं होता, लेकिन जब वो इलाज की तरफ आता है यानी वो एक्सेप्टेंस में आता है, वो खुल के इसका इजहार करता है और वो ठीक होने की तरफ जाता है, तो उसे स्टिग्मा की जो बहुत ज़्यादा उसको फेस करना पड़ता है। जैसे अभी हाल ही में मेरे पास कुछ ऐसे मरीज़ आए हैं जो कि 4-4 साल से नशा कर रहे थे और उनकी शादी बरकरार थी, लेकिन जैसे ही वो इलाज में आए तो उनकी शादी टूट गई, और रीजन क्योंकि रीज़न ये था क्योंकि उन्होंने एक्सेप्टेंस दी थी कि वो इस बीमारी का शिकार है। तो हमारे माशरे में चूंकि इसके ऊपर बात नहीं की जाती, इसके ऊपर लोगों को अवेयरनेस नहीं है कि नशा करना ज़्यादा बुरी बात है या इसका इलाज करना बुरी बात है, अगर इन हवालों से बातचीत की जाए, लोगों को अवेयर किया जाए, लोगों को सही मालूमात फराहम की जाए और ख़ास तौर पर इनसे डरना छुपना झिझकना छोड़ दें। जैसे आज मैं आपको बता रही हूँ कि शराब क्या चीज़ है, चरस क्या चीज़ है, क्योंकि हमारे मुल्क में अगर 1 करोड़ से ज़्यादा लोग इस बीमारी का शिकार हैं, तो यहाँ पर मैं आपको ये भी बता दूँ राय साहब कि ये वो सब्सटेंसेज हैं जिसकी बीमारी में लोग कम आते हैं लेकिन इसके इस्तेमाल में बहुत लोग होते हैं। जैसे अगर चरस की बात करूँ, अगर 100 लोग हमारी सोसाइटी में चरस का इस्तेमाल कर रहे हैं तो 70% लोग इसकी बीमारी में नहीं है, सिर्फ 30% लोग इसकी बीमारी में है। तो ये उन सत्तर बीमारी और इस्तेमाल, इसमें फर्क कैसे करेंगे? मेरे नजदीक तो हर वो शख्स जो मनशात का इस्तेमाल करता है वो बीमार है। आप इसे कैसे डिफरेंशिएट करेंगे? देखिए, मैं इसको इस तरह डिफरेंशिएट करूंगी कि हमारी हम लोग क्यों ड्रग करते हैं, क्योंकि हमारी बॉडी इसे मेटाबोलाइज करने की सलाहियत रखती है, और जैसे ही कोई ड्रग यूजर ड्रग को इस्तेमाल करता है तो कुछ ही टाइम में वो ड्रग आपकी बॉडी से ऑटोमेटिकली वो एसिटाल्डिहाइड में चेंज होती है और फिर वो आपकी बॉडी में जाके ब्रेक डाउन होके आपकी बॉडी से निकल जाती है, यानी नशा आपका उतर जाता है। लेकिन ऐसा क्या होता है कि नशा उतरता नहीं है, वो कम्प्लीटली आपकी ज़िंदगी को डिस्ट्रॉय करता है? ये बिल्कुल उस तरह की बीमारी है जैसे किसी को शुगर होती है। पॉपुलेशन में देखा जाए तो 100% लोग चीनी इस्तेमाल करते हैं, लेकिन कुछ 2% लोग हैं जिनकी बॉडी को चीनी मेटाबोलाइज नहीं होगी, यानी उनकी बॉडी ने एक एरर अटेन किया है, एक ऐसा मेटाबॉलिक एरर
उनकी बॉडी में शामिल हो गया है, जिससे अब वो जब भी चीनी खाएंगे चीनी जहर में तब्दील होगी। इसी तरह ड्रग्स का मैटर भी है कि बहुत सारे लोग ड्रग इस्तेमाल करते हैं, लेकिन वो जो मेटाबॉलिक एरर जिसकी मैं बात कर रही हूँ, क्योंकि ड्रग एक एडिक्शन एक बायोसाइकोसोशल डिजीज़ है, यानी ये एक ऐसी जिस्मानी बीमारी है जिसमें उस मरीज़ की बॉडी में अब ड्रग ने मेटाबोलाइज होना छोड़ दिया है, और जब भी वो ड्रग करेगा, चाहे वो एक कश लेगा, वो कश उसके अंदर जाके एसिटाल्डिहाइड में चेंज तो ज़रूर होगा, लेकिन वो ब्रेक डाउन होकर उसकी बॉडी से बाहर नहीं निकलेगा, बल्कि वो टॉक्सिन्स में चेंज होगा, जिसके नतीजे में वो उसकी जिस्मानी सेहत ख़राब होगी, उसकी ज़हनी नफसियाती हालत बिगड़ जाएगी, वो गुस्से का शिकार होगा, वो लड़ाई झगड़े में इंडल्ज नज़र आएगा, चिड़चिड़ापन उसकी ज़िंदगी में शामिल होगा, जी वो किसी को बर्दाश्त नहीं करेगा। ये वो साइंस एंड सिम्टम्स हैं जो आपको बता रहे हैं कि अगर आप ड्रग इस्तेमाल कर रहे हैं और वो टॉक्सिन्स में चेंज हो रहे हैं, तो फिर ये आपकी जिस्मानी, आपकी ज़हनी नफ्सियाती और आपकी समाजी ज़िंदगी को डिस्ट्रॉय करेगी। जी अगर आप इस किस्म के सिम्टम्स और ऐसी अलामत को फेस कर रहे हैं, आप या आपका कोई प्यारा, तो फिर ये इंडिकेटर है कि आपको इलाज में जाने की ज़रूरत है। नशा सिर्फ और सिर्फ बीमारी है, इस बीमारी से छुटकारे के लिए इलाज की ज़रूरत है, और जहां आप शर्माते रहेंगे आपके प्यारे इस बीमारी का शिकार होते रहेंगे। बेहतर है इस इशू के ऊपर खुलकर बात की जाए अपने बच्चों के साथ, उन प्यारों के साथ जो इस इल्लत का शिकार हैं, और फिर हुकूमत और सोसाइटी को भी इस हवाले से अपनी अपनी जिम्मेदारियाँ अदा करनी चाहिए, वालदैन को अपने बच्चों के ऊपर नज़र रखनी चाहिए, ताकि इब्तदा के अंदर ही इस इल्लत से छुटकारे के लिए डॉक्टर्स की और माहरीन मंशियात की जो है वो खिदमात हासिल की जा सके, बशर्ते दीगर सिर्फ तबाही और सिर्फ तबाही नजर आती है। 1 करोड़ पाकिस्तानी अगर मंशियात इस्तेमाल कर रहे हैं तो अंदाजा कीजिए कि ये रेशो कहां पहुंची है और ये कहां तक जा सकती है। हुकूमत को भी चाहिए कि इस हवाले से ठोस इकदाम करे ताकि लोगों की जिंदगियां बचाई जा सकें। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है, अपने मेजबान राय हसनैन को इजाजत दीजिए और अपना बहुत सा ख्याल रखिए, क्योंकि आप ही तो हैं पाकिस्तान। Thank you.